हेलो दोस्तों, मैं आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने मोबाइल में रिंगटोन कैसे लगाएं। जी हाँ दोस्तों, बांसुरी वाला या जो आप लोग अपना मन पसंद लगा सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में पूरा आप लोग फुल डिटेल्स आप लोग बताऊंगा। बहुत अच्छा आप लोग रिंगटोन लगाकर सभी दोस्तों को चौंका सकते हो। तो बस क्या करना है, आपको वीडियो अंत तक देखना है। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वाला है और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो गाइज आप लोग वीडियो अंत तक बन रही है। तो चलिए गाइज आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जिसका नाम है फ्लूट रिंगटोन्स। आप लोग प्ले स्टोर पर सर्च कर सकते हो या ऐप स्टोर पर, या लिंक डिस्क्रिप्शन में आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए गाइस, मैं उस ऐप्स को ओपन कर लेता हूँ। डाउनलोड करके ओपन करना है। ओपन करने के बाद कुछ समय तक वेट करना है। कुछ समय तक वेट करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। ऐसा इंटरफेस आएगा तो सबसे पहले यहाँ देखिए फ्लूट रिंगटोन यहाँ दिखाई दे रहा है। इस पर आप लोग क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ, फ्लूट रिंग पर। इस पर आप लोग क्लिक करने के बाद बहुत सारा यहाँ से रिंगटोन आ जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ से इस पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से देख सकते हैं बांसुरी या आप लोग लव या जो लगाना चाहते हो वो। तो चलिए मैं एक प्ले करके देख लेता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं इस तरह से आप लोग यहाँ से जो आप लोग अपना यहाँ से बजा कर देख लीजिएगा। जो अच्छा लगेगा उसको लगाना है। लगाने के लिए सबसे पहले आपको इसी पर क्लिक करना है। यहाँ से 3 डॉट का आइकन है, देख लीजिए सकते हैं। यहाँ 3 डॉट का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ से देख सकते हैं रिंगटोन। इस पर आप लोग क्लिक करना है। रिंगटोन पर आप लोग जैसे क्लिक करेगा यहाँ से रिंगटोन यहाँ से सेट हो जाएगा। सेट होने के बाद एड्स आएगा तो एड्स को कटिस कर लीजिएगा। और यहाँ से चाहे तो आप अलार्म भी लगा सकते हो एंड नोटिफिकेशन आइकन भी जो बजता है नोटिफिकेशन वो भी लगा सकते हो। बहुत अच्छा ऐप्स है, आप लोग जाइए जरूर ट्राई कीजिए। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसा इंटरेस्टिंग वीडियो आपके पास तुरंत पहुँचेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक बाय बाय। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।